कमलेश जी, स्वागत है आपका। हाँ जी। जी मैम। क्या नाम, मेरे ना घुटनों में दर्द है और कमर में दर्द है और खांसी इतनी है कि खांसी नहीं जा रही है। ठीक है जी। खांसी के लिए आपके किचन में पीपले हैं, जो गरम मसालों में होती है पीपले, या पीपला मूल भी कहते हैं। ये आधी तोड़ें और चूस के चबा के खा लें और गर्म पानी पी लें। ठीक है, दिन में 2 बार ऐसा करें तो आपकी खांसी अच्छी होना मुमकिन है। जो आपके दर्द है उसके लिए गोंद स्याह, एक गोंद है जिसको स्याह कहते हैं, यानी काला कहते हैं, ये असली लेना है, नकली बहुत मिलता है। गोंद स्याह आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद खाएं, आधा ग्राम रात को खाने के बाद खाएं। दूध या पानी से आप इसे खाएं तो आपको कमर और दूसरी जगहों का दर्द भी अच्छा होना मुमकिन है।